यह देखो दोस्तों, स्नेक को हिंदी में सांप या नाग कहते हैं। यह जमीन पर रेंगकर चलने वाला जीव होता है। ये जंगल, खेत, रेगिस्तान और पानी के पास भी पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, लिजर्ड को हिंदी में छिपकली कहते हैं। यह दीवारों और पेड़ों पर तेजी से चलती है। ये घरों, जंगलों और गर्म जगहों में पाई जाती है। यह देखो दोस्तों, क्रोकोडाइल को हिंदी में मगरमच्छ कहते हैं। यह पानी और जमीन दोनों जगह रहने वाला जीव है। ये नदियों, झीलों और दलदली इलाकों में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, घड़ियाल को हिंदी में घड़ियाल कहते हैं। इसकी लंबी और पतली नाक होती है। ये बड़ी नदियों में रहते हैं और मछलियाँ खाते हैं। यह देखो दोस्तों, टर्टल को हिंदी में कछुआ कहते हैं। इसकी पीठ पर मजबूत खोल होता है। ये जमीन और पानी दोनों जगह रह सकते हैं। ये देखो दोस्तों, कमीलियन को हिंदी में गिरगिट कहते हैं। यह अपना रंग बदलने के लिए मशहूर है। ये पेड़ों और जंगलों में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, अर्थवर्म को हिंदी में केंचुआ कहते हैं। यह मिट्टी के अंदर रहने वाला छोटा जीव होता है। ये जमीन को उपजाऊ बनाने में मदद करते हैं। यह देखो दोस्तों, स्नेल को हिंदी में घोंघा कहते हैं। इसकी पीठ पर गोल खोल होता है। ये धीरे धीरे रेंग कर चलते हैं और गीली जगहों में रहते हैं। यह देखो दोस्तों, स्कॉर्पियन को हिंदी में बिच्छू कहते हैं। इसके पीछे जहरीला डंक होता है। ये रेगिस्तान और पत्थरों वाली जगहों में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, सेंटीपेड को हिंदी में सेंटीपीड कहते हैं। इसके शरीर में बहुत सारे पैर होते हैं। ये जमीन पर तेजी से रेंगते हैं। यह देखो दोस्तों, मिलीपीड को हिंदी में मिलीपीड कहते हैं। इसके शरीर में सैकड़ों छोटे पैर होते हैं। ये गीली मिट्टी और जंगलों में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, पाइथन को हिंदी में अजगर कहते हैं। यह बहुत बड़ा और ताकतवर सांप होता है। ये जंगलों और घास वाले इलाकों में रहते हैं। यह देखो दोस्तों, कोबरा को हिंदी में कोबरा नाग कहते हैं। यह फन फैलाने के लिए मशहूर है। ये जंगलों और खेतों में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, किंग कोबरा को हिंदी में राजा नाग कहते हैं। यह दुनिया का सबसे लंबा जहरीला सांप होता है। ये घने जंगलों में रहते हैं। यह देखो दोस्तों, सी स्नेक को हिंदी में समुद्री सांप कहते हैं। यह समुद्र में रहने वाला जहरीला सांप होता है। ये समुद्र के गर्म पानी में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, इग्वाना को हिंदी में इग्वाना कहते हैं। यह बड़ी छिपकली जैसा दिखने वाला जीव है। ये पेड़ों और जंगलों में रहते हैं। यह देखो दोस्तों, मॉनिटर लिजर्ड को हिंदी में मॉनिटर छिपकली कहते हैं। यह लंबी और ताकतवर छिपकली होती है। ये जंगलों और नदी किनारे पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, लीच को हिंदी में जोंक कहते हैं। यह पानी में रहने वाला छोटा जीव होता है। ये तालाब और गीली जगहों में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, स्लग को हिंदी में स्लग कहते हैं। यह बिना खोल वाला घोंघा जैसा जीव होता है। ये गीली मिट्टी और पौधों के पास रहते हैं। यह देखो दोस्तों, ड्रैगन लिजर्ड को हिंदी में ड्रैगन छिपकली कहते हैं। यह दिखने में बहुत अनोखी होती है। ये जंगलों और चट्टानी जगहों में पाई जाती है। यह देखो दोस्तों, गेको को हिंदी में गेको छिपकली कहते हैं। यह दीवारों पर आसानी से चढ़ सकती है। ये घरों और पेड़ों पर पाई जाती हैं। यह देखो दोस्तों, एलिगेटर को हिंदी में एलिगेटर कहते हैं। यह मगरमच्छ जैसा बड़ा जीव होता है। ये झीलों और दलदली इलाकों में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, स्किंक को हिंदी में स्किंक छिपकली कहते हैं। इसका शरीर चमकदार और चिकना होता है। ये जमीन पर तेजी से रेंगती है। यह देखो दोस्तों, सैंड बोआ को हिंदी में रेत बोआ सांप कहते हैं। यह रेत में छिपकर रहने वाला सांप होता है। ये रेगिस्तानी इलाकों में पाए जाते हैं। यह देखो दोस्तों, वाइपर को हिंदी में वाइपर सांप कहते हैं। यह बहुत जहरीला सांप माना जाता है। ये जंगलों और पथरीली जगहों में पाए जाते हैं।
आज की वीडियो में हमने सीखा था 25 जमीन पर रेंगने वाले कीड़ों मकोड़ों के नाम हिंदी और इंग्लिश में। ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखने के लिए अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।